आज आईपीएल के बारे में जानेंगे। अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए। 13वां इंडियन प्रीमियर लीग 2020 आयोजन तिथि 19 सितंबर से 10 नवंबर 2020। आयोजक ड्रीम 11। टाइटल स्पॉन्सर खरीदा 222 करोड़। आयोजन स्थल यूएई। 3 गो स्टेडियम का नाम है अबू धाबी, शारजहां, दुबई। कुल टीम 8। विजेता टीम मुंबई इंडियंस। उप विजेता टीम दिल्ली कैपिटल्स। फाइनल में मैन ऑफ द मैच विजेता ट्रेंट बोल्ट। सबसे महंगा खिलाड़ी पैट कमिंग्स 15 करोड़ 50 लाख। सबसे महंगा भारतीय खिलाड़ी पीयूष चावला 6 करोड़ 75 लाख। विजेता टीम को दी गई राशि 20 करोड़। उप विजेता को दी गई राशि 12 करोड़ 5 लाख। सर्वाधिक शतक शिखर धवन 2 शतक। सर्वाधिक अर्धशतक एबी डिविलियर्स 5 अर्धशतक। सबसे ज़्यादा छक्के ईशान किशन। ऑरेंज कैप के एल राहुल 670 रन। पर्पल कैप कशिको रबाडा 30 विकेट। प्लेयर ऑफ अवार्ड मुंबई इंडियंस। गेम चेंजर ऑफ द सीरीज के एल राहुल। सुपर स्ट्राइकर ऑफ द सीरीज किरोन पोलार्ड। पावर प्लेयर ऑफ द सीरीज ट्रेंट बोल्ट। मोस्ट वैल्यूएबल प्लेयर जोफ्रा आर्चर। सर्वाधिक बार आईपीएल जीतने वाला टीम मुंबई इंडियंस। थैंक यू।